हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ रोशन एंड यू आर वॉचिंग रोशन टेक्स इन दी यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में साउंड टेस्ट करने वाले हैं टैग सोनिक एंगल मिनी ब्लूटूथ स्पीकर का। तो दोस्तों, हमने इसका अनबॉक्सिंग ऑलरेडी कर रखा है। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप आई बटन में जाके उसको देख सकते हो। तो दोस्तों, हमने इसका डिटेल अनबॉक्सिंग वीडियो बना कर रखा है। और दोस्तों, अभी हम इस ब्लूटूथ स्पीकर का साउंड टेस्ट करने वाले हैं। इसमें आपको साउंड क्वालिटी कैसी सुनने को मिलती है वो सब कुछ हम इस वीडियो में टेस्ट करने वाले हैं और आपको सुनाने वाले हैं कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो दोस्तों, ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है ना, इसमें आपको 6 वाट का टोटल पावर आउटपुट देखने को मिलता है। और दोस्तों, यहाँ पे आपको एक सेपरेट बेस रेडिएटर भी देखने को मिलता है। अगर आप बेस लवर हो तो दोस्तों, इस ब्लूटूथ स्पीकर से आपको काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी सुनने को मिलने ही वाली है। बट बेस क्वालिटी भी काफ़ी ज़बरदस्त सुनने को मिलेगी। एकदम थंपिंग लेवल की बेस क्वालिटी सुनने को मिलने वाली है। तो दोस्तों, जब आप इस ब्लूटूथ स्पीकर का बेस क्वालिटी सुनोगे ना, आपको ऐसा फील होगा कि यार ये सच्ची में यार इतना छोटा है बट फिर भी इतना ज़बरदस्त इसका बेस सुनने को मिलता है ना, क्या ही बताऊँ मैं आपको। ओके, तो अभी हम इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करने वाले हैं। सबसे पहले इंस्ट्रूमेंटल टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो अभी मैंने इसको मेरे इस स्मार्टफोन के साथ पेयर करके रखा है। तो अभी मैं म्यूज़िक प्ले करता हूँ। Violence, violence. I don't like it. I avoid. But violence likes me. I can't avoid. Feel the इस ब्लूटूथ स्पीकर के साउंड क्वालिटी की बात करते हैं तो दोस्तों, इस ब्लूटूथ स्पीकर की साउंड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। बट हाँ, इस ब्लूटूथ स्पीकर का बेस क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है। यानी दोस्तों, हायर बेस होने की वजह से यहाँ पे आपको
ऑडियो उतनी क्लियर सुनने को नहीं मिलती है, डायलॉग्स उतने क्लियर सुनने को नहीं मिलते हैं। बट हाँ, अगर आप बेस लवर हो तभी आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर बाय करना चाहिए, क्योंकि इस ब्लूटूथ स्पीकर का बेस क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है। स्ट्रॉन्ग बेस यहाँ पे आपको सुनने को मिलता है। ये ब्लूटूथ स्पीकर हाईली रिकमेंडेड है बेस लवर्स के लिए। अगर आप बेस लवर हो तभी आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर बाय करना चाहिए। बट अगर आपको ट्रेबल्स ज़्यादा सुनना पसंद है, क्रिस्प ऑडियो चाहिए, तब मैं आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि बेस यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होने की वजह से, हायर बेस होने की वजह से यहाँ पे आपको साउंड क्वालिटी तो अच्छी सुनने को मिलती है, बट हाँ क्लैरिटी उतनी अच्छी सुनने को नहीं मिलती है हायर बेस होने की वजह से। ओके, बट फिर भी अगर आपने इस ब्लूटूथ स्पीकर को बाय करने का प्लान किया है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अपडेट कर दी है, वहाँ पे जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हो। बाकी आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, आपको नॉलेज मिल गई होगी कि आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आपने इस ब्लूटूथ स्पीकर का साउंड टेस्ट भी सुना है, उससे आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल के आइकन को भी प्रेस कर दो। इससे क्या होगा कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।